मैं हमेशा ऊपर वाले से कहता हूँ कि मुझे कभी किसी का ना तो छीना हुआ मिले, ना किसी का नसीब का मिले। मुझे मेरी जिंदगी में मेरे ही नसीब का मिले, और अगर नहीं भी मिले तो कोई बात नहीं। मैं जितनी मेहनत कर रहा हूँ, मुझे मेरी मेहनत का बस उतना ही मिले।